छोड़ेंगे, पेशेंट जो है इनको ये सब प्रॉब्लम थी, इनके आंतों में इन्फेक्शन है, इन्फ्लेमेशन है, जिसको आजकल कहते हैं कि बॉल सिंड्रोम होता है। हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल न्यूरोथेरेपी विद अमित में। आज हम आपको अपने एक न्यू पेशेंट से मिलाने जा रहे हैं। पहले तो आपको थोड़ा सा अपना नाम बताएंगे, उनको क्या क्या समस्या रहती थी और एक ट्रीटमेंट लेने के बाद उनको किस समस्या में कितना सुधार हुआ है। तो थोड़ा सा मुझे बताएंगे आपका क्या नाम है? कुलवन। और आपकी उम्र कितनी है? 24 साल। अच्छा, ठीक है। तो आप मुझे बताएंगे जो अभी आपने एक सेशन लिया है, इससे पहले जो एक सेशन लिया था उससे पहले आपको क्या क्या समस्या थी, थोड़ा उसके बारे में बताएंगे। पेट खराब हो जाता था, जी। अच्छा, तो जैसे आपने पहला सेशन लेने आए थे तो उसमें आपने बताया था कि आपको एक दिन में 3-4 बार फ्रेश होने जाना पड़ता था, खाने के बाद तुरंत जाना पड़ता था, इस तरीके की समस्या आपको रहती थी। तो अभी आपने एक सेशन लिया था, इससे पहले एक दिन पहले जो सेशन लिया था उसके बाद आपको किस चीज में कितना सुधार नजर आया? अब बार तो नहीं जा रहे हैं। अच्छा, तो अब दिन में कितनी बार जाना पड़ रहा है? एक बार। दिन में एक बार जाना पड़ रहा है। ओके। और जैसे आपने बताया था कि आपको दूध वगैरह नहीं पचता था, एक सेशन के बाद जब आपने दूध लिया था तो दूध बचा या नहीं बचा? तो उसके अंदर फिर बाद में आपको भागने तो नहीं पड़ा? ठीक है। और जैसे पहले दिन आपको हमने बताया था कि आपका हल्का सा रीढ़ की जो हड्डी टिल्ट हो रही है, तो उसमें अब आपको कैसा महसूस हो रहा है? सही लग रहा है। अच्छा, तो चलने फिरने में आसानी लग रही है? ओके। तो उल्टे उल्टे आप थोड़ा सा हल्का सा आधुल पीछे रखेंगे, क्योंकि बॉडी का लूज छोड़ना है। ठीक है, ये वाला जो पोर्शन था आपका पूरा ऊपर जा रहा था और अब क्या है, अभी भी हल्का सा 19.5-20 का अंतर है। ठीक है। कमर में दर्द कैसा था? ठीक है, तो लूज छोड़ेंगे आप, एकदम लूज छोड़ेंगे, गर्दन नीचे रखेंगे, शाबाश। ओके, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे होकर लेटेंगे, हल्का सा ऊपर आएंगे, वेरी लूज छोड़ेंगे एकदम, शाबाश, और हल्का, वेरी। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इजी, एक ढीला छोड़ो, शाबाश, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, उल्टा उलटेंगे, थोड़ा पीछे रखेंगे, कंधों में दर्द तो नहीं आ रहा? उम्मीद अब करवट पाएंगे। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, करवट पाएंगे, धीरे छोड़ेंगे, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे उठेंगे। पैरों में कोई दर्द वगैरह तो नहीं आया? एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, इजी, बैठिए। उठने बैठने में ये तरीका इस्तेमाल करूंगा, थोड़ा सा करके सारे आगे देंगे, लूज छोड़ेंगे, सीधा उठेंगे, कमर सीधी करेंगे एकदम, सीधा छोड़ेंगे,
झपला ठीक है शबर एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ठीक है, चल के देखेंगे कैसे लग रहा है। अब बताएंगे पहले में और अब में क्या फर्क है, बॉडी एनर्जेटिक लग रही है क्या? मतलब पहले ट्रीटमेंट लेने से पहले और अब में कितना फर्क नजर आ रहा है? तेरा फर्क है। पहले मतलब शरीर जो गिरा गिरा लग रहा गिरा था, गिरा और अब कैसा लग रहा है? फुर्तीला। ऐसा लग रहा है कि कुछ जान वगैरह आई। पेशेंट जो है इनको ये सब प्रॉब्लम थी, इनके आंतों में इन्फेक्शन है, इन्फ्लेमेशन है, जिसको आजकल कहते हैं कि बॉल सिंड्रोम होता है, तो इनको बॉल इन्फ्लेमेशन है, साथ में इनको हेपेटाइटिस सी का भी प्रॉब्लम है। तो भूख कैसे लगी थी? भूख थोड़ी कम हुई आपकी? जो पेन किया खाने का मन करता था थोड़ा नॉर्मल हुआ? ठीक है, इस तरह का कोई तरह आपको प्रॉब्लम है तो आप हमसे कांटेक्ट करके अपना अपॉइंटमेंट बुक करवा के अपना ट्रीटमेंट भी करवा सकते हैं। और अगर किसी भी तरह की कोई भी बीमारी, कोई भी अपना क्वेरी हो तो आप उसके लिए भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं गिवन नंबर पे, या आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ तक का वीडियो को देखना है तो थैंक यू।